हेलो दोस्तों, तो ठीक होंगे आप। ये जो ब्लॉग है टिकट के ऊपर मैंने बनाया है, टिकट कैसी बुक होती है चिड़ियाघर में। ये देखिए, ये आपका स्कैनर आ गया है, जिसे इसको स्कैन करेंगे आप। स्कैन करने के बाद में आप फ़ोन नंबर डालेंगे, कैप्चा डालेंगे, OTP आ जाएगा। और OTP आने के बाद में नाम डालेंगे, जनरल, एज, ईमेल डालेंगे। तो यहाँ से फिर आप लॉगिन करेंगे तो आपका ये इस तरीके का पेज खुल जाएगा। कितने बड़े बंदे हैं, कितने छोटे बच्चे वगैरह हैं डालेंगे। तो इसमें 12 साल से ऊपर के बच्चे की टिकट है, उससे नीचे टिकट नहीं है। बाकी आप इसका बुकिंग करेंगे तो सीधा आपके वहाँ से एंट्री मिल जाएगी सामने से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। नेक्स्ट मिलते हैं नए ब्लॉग के अंदर। जब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू।